देखो यह है डेयरी मिल्क चॉकलेट, इसे हिंदी में डेयरी मिल्क चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और मलाईदार होता है। ये है डेयरी मिल्क चॉकलेट। देखो यह है 5 स्टार चॉकलेट, इसे हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और मलाईदार चॉकलेट होता है। यह है 5 स्टार चॉकलेट। मजा आ गया। देखो यह है किटकैट चॉकलेट, इसे हिंदी में किटकैट चॉकलेट कहते हैं। यह कुरकुरी बेफर वाली होती है। यह है किटकैट चॉकलेट, मुझे वो बहुत पसंद है। देखो यह है पर्क चॉकलेट, इसे हिंदी में पर्क चॉकलेट कहते हैं। यह हल्की और खास्ता होता है। यह है पर्क चॉकलेट। देखो यह है मिल्की बार चॉकलेट, इसे हिंदी में मिल्की बार चॉकलेट कहते हैं। यह सफेद और बहुत मीठी होती है। यह है मिल्की बार चॉकलेट, बहुत ज्यादा मिल्की बार चॉकलेट्स है यहाँ। वाह कितना क्रीमी हुए है। देखो यह है जेम्स चॉकलेट, इसे हिंदी में जेम्स चॉकलेट कहते हैं। यह छोटी और रंग बिरंगे चॉकलेट होता है। यह है 5 जेम्स चॉकलेट। देखो यह है हंग चॉकलेट, इसे हिंदी में हंग चॉकलेट कहते हैं। यह नरम और मलाईदार चॉकलेट होता है। यह है हंग चॉकलेट, बहुत जब देखो यह है स्नीकर्स चॉकलेट, इसे हिंदी में स्निकर्स चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और कुरकुरी चॉकलेट होता है। यह है स्नीकर्स चॉकलेट, मुझे बहुत पसंद है। देखो यह है गैलेक्सी चॉकलेट, इसे हिंदी में गैलेक्सी चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और स्मूथ चॉकलेट होती है। यह है गैलेक्सी चॉकलेट। देखो यह है मार्स चॉकलेट, इसे हिंदी में मार्स चॉकलेट कहते हैं। यह एनर्जी देने वाली चॉकलेट होती है। यह है मार्स चॉकलेट, मजा आ रहा है।